सर्दी जुकाम कफ जन्य ऐसी बीमारियां बढ़ रही हैं। हमारे यहाँ छींकना तो लोगों ने अशुभ माना था, वास्तव में छींकना अशुभ इस रूप में है, वह इंगित करता है कि आपके अंदर आपका जो सिस्टम है कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ी है, वहाँ पूरी तरह से सब कुछ ठीक नहीं है, इसका वह परिचायक है आपका सुबह उठ करके छींकना। तो उस छींक को बंद करने के लिए, जीवन के सौभाग्य को बढ़ाने के लिए आप इस तेज पत्ते का काढ़ा बना करके सेवन करें। काढ़ा बना करके इसको पिएं। जिनके पेट में अफवारा रहता हो, वायु गोला बनती हो, सुबह उठ करके इस तेजपात को उबालें, उबाल करके उसमें थोड़ा सा चुटकी भर सेंधा नमक डाल दें, फिर आप इसको पिएं। 1 गिलास पानी गरम गरम आप यदि पीते हैं तो पेट की जो वायु है, पेट का जो गोला है वह इससे ठीक हो जाएगा। हमेशा के लिए कुछ दिन आप इसका सेवन कर सकते हैं। यह यदि ताज़ी पत्ती मिल जाए इसको छाया में सुखा करके आप प्रयुक्त कर सकते हैं। यदि ताज़ी पत्तियां ना भी हो तो सूखी पत्तियों को थोड़ा देख लें, साफ करके जो सड़ी हुई पत्तियां हैं उनको हटा करके बाकी को आप सुखा करके उसका प्रयोग भी काढ़ा बना करके कर सकते हैं। ताज़ी पत्ती मिले तो उत्तम है, ना मिले तो सूखे पत्तियों का भी आप प्रयोग कर सकते हैं।